हर सफ़र की शुरुआत एक छोटे से ख्याल से ही होती है, क्योंकि ज़्यादातर मैंने सोलो राइड ही करी है। मेरे हिस्से में दोस्तों को बुलाना, ऐसा प्लानिंग करना, गैदरिंग करना, वो सब नहीं आया है। तो हमेशा से ही मैं ही प्लान करता था और अचानक से मन करा तो कोई अच्छे से लोकेशन पे छोटी सी बाइक राइड करने निकल जाता था, वो भी अकेले। वो चाहे वसंत ऋतु की कड़कड़ती ठंडी, ग्रीष्म ऋतु की तपती गर्मी और वर्षा ऋतु की मूसलाधार बरसती आंधी से भरी बारिश। तीनों ऋतुओं को ऐसे चीरते हुए हेलमेट के अंदर एक हल्की सी मुस्कान सी लिए मेरा हर सफ़र बहुत ही अच्छे से एक बेहतरीन अनुभव के साथ संपन्न होता था। शहरों की आवाज़ें, टेंशन, वो सब पीछे छूट जाता था और मेरे साथ रहता था बस बाइक की आवाज़, सड़क और ये हवा। इन सब चीज़ों को साथ में लेके आगे बढ़ता जाता था और ऐसा लगता था रास्ता जैसे खुद मुझे बुला रहा हो। रास्ते कभी ऐसे विशाल चौड़े हो जाते थे, कहीं नैरो हो जाते थे, कहीं पहाड़ों से गुजरते थे, कहीं समतल जमीन से होके निकलते थे, कहीं छोटे शहर से गुजरते थे, कहीं छोटे गांव से गुजरते थे। सब रास्तों की एक ही बात कहनी थी, बस आपको अच्छा अनुभव देना था। तो जी हाँ, मैं मेरी बाइक होंडा CB 200X की बात कर रहा हूँ। तो इतने सारे आपने वीडियो देखे, उसमें कहीं भी मेरा साथ नहीं छोड़ा है। कहीं कहीं पे थोड़ी माइनर दिक्कतें हुई थी, बट वो रास्ते में ही सॉल्व हो गई थी। बाइक अपने आप में बहुत ही अच्छी है। एडवेंचर बाइक जो होती है उसमें बिगिनर लेवल की ये बाइक भी कही जा सकती है। 17 bhp की पावर, 16.1 Nm, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, सिंगल चैनल ABS ब्रेकिंग सिस्टम, 12 लीटर फ्यूल टैंक कैपेसिटी, अपसाइड डाउन फ्रंट सस्पेंशन, मोनोशॉक रियर सस्पेंशन, फ्रंट और बैक के दोनों व्हील ट्यूबलेस के साथ अच्छे खासे चौड़े भी दिए गए हैं। और इंजन की बात करें तो 184.4 cc एयर कूल्ड BS6 पेट्रोल वर्जन इंजन है। दिखने में काफ़ी हैवी वेट लगती है, बट इसका वजन 147 kg है। और ये बाइक लॉन्च हुई थी अगस्त 2021 में और मैंने परचेस करी थी 2023 के एंड में। तो इसमें जो भी कमियां हैं वो अभी 2025 तक इम्प्रूव करा गया है। रेगुलर सर्विस मेंटेनेंस के बाद काफ़ी अच्छी चली है बाइक और नियर बाय 35,000 किलोमीटर चल चुकी है। तो अभी वक्त हो गया है दोनों टायर चेंज करने का। तो ऑनलाइन तो बहुत सारे वीडियोस देखे कौन से टायर बेहतर हो सकते हैं, वही रिपीट टायर डाले या फिर कोई चेंज करे। तो फिर डिसाइड करा है कि ये पेटल वाला टायर अभी नहीं डालेंगे जो साथ में आया था। तो अभी ओनली हाईवे पे क्रूज हो सके उसके अकॉर्डिंग ही टायर चूज करे हैं, वो भी MRF के। तो टायर शॉप मैंने ऑनलाइन सर्च करा, सूरत के नानपुरा एरिया में शॉप मिल गई जो MRF टायर का ऑथोराइज्ड डीलर था। तो चलिए वहाँ पे चलते हैं और अपनी बाइक का मॉडिफिकेशन करवाते हैं, यानी कि टायर चेंज करवाते हैं।